सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल और आप सभी को हमारे चैनल पे स्वागत। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि व्हाट्सएप पे रिंगटोन कैसे लगाएं। तो आसान सा तरीका है, अगर आपको नहीं आता तो मैं सिखा दूंगा। अब मेरा वीडियो देखते रहिए अंत तक, जो कि काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी रही। तो फ्रेंड, ज़्यादा टाइम ना लूँगा आपका, ज़्यादा 2 मिनट लूँगा, 2 मिनट का वीडियो होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगेगी। प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यूट्यूब से रिलेटेड ऐसे वीडियो लाते हैं। लेते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हुए चलते मोबाइल के स्क्रीन पर। तो गाइस, हम फाइनली पहुँच चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। चलिए आपको बताते हैं कैसे क्या करना है। सिंपली से व्हाट्सअप खोल लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे आने के बाद नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है, नोटिफिकेशन पे जाना है। उसके बाद आपको करना क्या है, नोटिफिकेशन टोन है, आपको यहाँ पे डन यहाँ पे टच करना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ काफ़ी सारे टोन्स हैं, देख सकते हैं काफ़ी सारे टोन्स हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको कहीं कुछ छेड़छाड़ यहाँ नहीं करना, आपको ऐड रिंगटोन पे जाना है। जैसे कि मान के चलो यही सॉन्ग है, मान के चलो ये सॉन्ग है, ये सॉन्ग है, ये सॉन्ग है, ये सॉन्ग है, ये सॉन्ग है। आपको करना क्या है, आपको ओके कर देना है। जैसे कि यही सॉन्ग है तो आपको ओके कर देना है। तो आपको ये समझ में आ गया तो मत बता। तो अगर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन फिर टोन है, यहाँ पर भी आप उसे ही सेट कर सकते हैं। दूसरा हो गया, और लाइटिंग भी कर सकते हैं। सर रेड है, येलो है, ग्रीन है, ब्लू बबलर, अब जैसे कर सकते हैं। जैसे मान के चलो अभी मैं येलो रखता हूँ। और उसके बाद आपको यहाँ पे डन आपको जाना है और देखना कि यहाँ से क्या करें। तो इस पर सेट जाना है, मीडियम रखना चाहते हैं, स्लो, या जिस तरह आपको रखना चाहेंगे, लॉन्ग शॉर्ट जैसे रखना चाहते हैं वैसे रख सकते हैं कॉल्स। उसके बाद आपको करना कुछ नहीं, वहाँ से आपको सेव का ऑप्शन मिल जाता है, आप सेव कर दीजिएगा। उसके बाद एक और बात बताएं, अगर आपका व्हाट्सएप पे लॉक लगाना चाहते हैं व्हाट्सएप पे, तो आपको करना कुछ नहीं है। आपको लॉक लगाना तो अकाउंट पे जाना है। अकाउंट पे आने के बाद आपको प्राइसिंग पे जाना है। उसके बाद लास्ट देख सकते हैं पूरा दिखाई दे रहा है, फिंगर लॉक दिखाई दे रहा है, लाइव लोकेशन भी दिखाई दे रहा है, ब्लॉक काउंटर भी दिखाई दे रहा है, ब्लॉक जिसको जिसको किए हैं वो सब भी दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं। लाइव लोकेशन भी दिखाई देगा आपको, देख सकते हैं। माई कॉन्टैक्ट, माई सब चीज़ को मतलब कि ऐसे ही आ जाएगा। अब देख सकते हैं अपना व्हाट्सएप पे छेड़छाड़ ज़्यादा नहीं कीजिएगा। तो जैसे मैं बता रहा हूँ वहाँ से आप कीजिएगा। तो लॉन्ग मैं रखता हूँ, अभी इसी पे रहने देता हूँ क्योंकि आपको बताने के लिए। और उसके बाद अगर चेंजिंग नंबर, आपको नंबर चेंज करना है तो आपको ये चेंजिंग नंबर पे जाना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है, यहाँ ओल्ड नंबर देना है। उसके बाद न्यू नंबर देना, मतलब जो पहले का नंबर वो देना है। उसके बाद न्यू नंबर देना है जिस पे चालू करने वाले हो व्हाट्सअप, तो उस पर देना है। उसके बाद कोड आएगा, वेरिफिकेशन कर लीजिएगा। उसके बाद और बात करते हैं, अगर आपको व्हाट्सअप डिलीट करना है, जैसा कि मान के चलो मुझे ये रिसेट मारना है, हैंग हो रहा है, तो यहाँ से आप मार सकते हैं। और आपको डिलीट माई अकाउंट है तो समझते ही होंगे ये क्या है, टॉप सेट वेरिफिकेशन। आपको यहाँ से जाना, देख सकते हैं। जैसा कि मैं पिन लगाया हूँ, आप देख सकते हैं। मैं पिन चेंज करता हूँ, मैं लगाया था, ये लगाया था, ये लगाया था। यहाँ देखिए मैं सेव कर दिया, देख सकते हैं सेट कर दिया। अब मुझे इससे डिसेबल करना है। अब मैं न्यू पिन लगाऊंगा। तो मान के चलो 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 6। और उसके बाद जीमेल देना है, देख सकते हैं। ये मैं जीमेल दिया। उसके बाद फिर देना है, देख सकते हैं ये हो गया, ये मेरा पिन लग गया। अब दिखाते हैं आपको जाके कि कैसे हो। देख सकते हैं मेरा लग गया ना पिन कोड। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ऐसे करके अपना कर सकते हैं। तो मैं लगाया था 1 2 3 4 5 6, तो देख सकते हैं मेरा खुल गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, क्योंकि यूट्यूब से रिलेटेड ऐसे वीडियो लाते रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।